आद सबेरे मैं भी बीते पलों के सहलाब में डूबी रही, दिल और दमाग से इजुद्ध करने लगी और फिर ठक गए, खामोश हो गए, और बस ये चाहा कि इतनी गहरी नीन मिले, जिसकी कभी सुपहना हो दी, मगर फिर बोर हुई, चड़िया आए, चीची करके जहकाई, कोशिश करने की आस मिली, जो नन्ही चड़िया ने सखलाई, अर्मान जगे उचालो से, मैं अंतर मैं से मसकाई, उस नन्ही चड़िया के होने से मैं आखिरकार ये समझ पाई कि दूबने और तैरने की बीच में ही तह है जिन्दगी, हमाना आपको तैराक ही नहीं आती, नहीं मैं खुद कोई उन्दी तैराक हूँ, मगर क्या हम रोजाना अतीत के सहलाप से भईबीत हो जाएंगे और अपने वर्दमान के साथ खिलवार करेंगे, नहीं, हम रोज अठेंगे, भले ही अतीत के समंदर में भी हिंगे, मगर खुद को हरिवन शुराई जी की अनो की पंक्तिया बेट करेंगे और अपने मन के दर्पन से कहेंगे, अपकिया सिंदू में गोता खोर लगाता है, जा जा कर खाली हाथ लोट कराता है, मिलते नहीं सहची मूती कहरे पानी में, बढ़का दुगना उच्छा उसी हैरानी में, मुठी उसकी खाली हर बाल नहीं होती, खोशुष करने वालों की कभी हाथ नहीं होती।